Hi friends, in the last lecture we had a detailed discussion regarding hypercalcemia, and in this lecture we will discuss hypocalcemia. You can download the PDF notes from the app MediLectures and can also attempt a test on hypocalcemia. So hypocalcemia is defined as serum calcium less than 8.8 milligram per deciliter. So we'll first see etiology, then what are the clinical manifestations, diagnostic approach to a patient, and finally the treatment part. Now the causes of hypocalcemia can be differentiated according to whether the serum PTH levels are low or high. So in cases where PTH levels are low, it is hypoparathyroidism. So in this, since the PTH hormone is low, there will be low calcium levels leading to hypocalcemia. On the other hand, if there is any other cause of hypocalcemia which is not related to PTH, that is hypocalcemia is occurring due to any other cause like bone resorption, by feedback stimulation there will be high PTH in the body, and this will be termed as secondary hyperparathyroidism. So we already discussed that primary and tertiary hyperparathyroidism was leading to hypercalcemia, and hypocalcemia leads to secondary hyperparathyroidism. Although there are many potential causes of hypocalcemia, the most common cause is impaired PTH production, that is hypoparathyroidism, and this will lead to decreased vitamin D levels due to inactivation, not able to activate in the kidney, and leading to hypocalcemia. So first we will discuss all the causes of low parathyroid hormone levels. So this can occur in parathyroid agenesis, parathyroid destruction, or reduced parathyroid gland function. So parathyroid agenesis can be seen in isolated cases or with an associated syndrome, which is Dye-George syndrome. Parathyroid destruction can occur during surgery by radiation, which is used in treatment of thyroid carcinoma. There can be infiltration by metastasis or systemic diseases like sarcoidosis. So here only it is very important to discuss that sarcoidosis can lead to hypercalcemia as well as hypocalcemia. So hypercalcemia, it was leading due to increased conversion of 25 hydroxy vitamin D to 125 dihydroxy vitamin D, which is the active form, and hypocalcemia it is causing due to infiltration. Also destruction can occur due to autoimmune endocrinopathies like Mann syndrome. When we come to reduced parathyroid function, it is usually seen with hypomagnesemia. Therefore, magnesium levels are very important in diagnostic approach, and a condition known as autosomal dominant hypocalcemia. So what happens in this autosomal dominant hypocalcemia is that there is activating mutation in the CSR gene, that is calcium sensing receptor, or G protein that mediates CSR signaling. So what happens is this, when it gets stimulus due to activating mutation, there will be automatically hypoparathyroidism, because parathyroid glands will be activated even in the absence of calcium. So there will be decreased release of parathormone. So it is mainly opposite to that of familial hypercalciuric hypocalcemia. It is exactly opposite to that of FHH. Now after we have discussed the causes of hypocalcemia due to low parathyroid hormone levels, now we will discuss the conditions which are associated with high parathormone. So due to any other cause of hypocalcemia other than decreased parathormone or hypoparathyroidism, if the calcium is decreasing, it will lead to feedback stimulation of PTH. So
देयरफॉर देयर विल बी हाई पैराथायरॉयड हार्मोन लेवल्स, दिस इज टर्म्ड एज सेकेंडरी हाइपर पैराथायरॉयड। सो व्हाट ऑल कंडीशंस कैन लीड टू दिस? देयर कैन बी विटामिन डी डेफिशिएंसी और इम्पेयर्ड 125 डाईहाइड्रोक्सी विटामिन डी प्रोडक्शन और एक्शन विच इज द एक्टिव फॉर्म। देयर कैन बी पैराथायरॉयड हार्मोन रेजिस्टेंस सो दैट इट इज नॉट एक्टिंग, देयरफॉर पैराथायरॉयड ग्लैंड इज फर्दर इंक्रीजिंग द सिंथेसिस एंड रिलीज। सम ड्रग्स कैन लीड टू हाइपोकैल्सीमिया एंड वी विल देन डिस्कस सम मिसलेनियस कॉजेस। नाउ विटामिन डी डेफिशिएंसी और इम्पेयर प्रोडक्शन एक्शन कैन बी ड्यू टू न्यूट्रिशनल कॉजेस, आइदर पुअर इनटेक और एब्जॉर्प्शन। देयर कैन बी रीनल इनसफिशियंसी विथ इम्पेयर्ड 125 डाईहाइड्रोक्सी विटामिन डी प्रोडक्शन और विटामिन डी रेजिस्टेंस इंक्लूडिंग द रिसेप्टर डिफेक्ट्स। नाउ इन ऑल दीज केसेस द हाइपोकैल्सीमिया विच अकर्स इज प्रेजेंट, बट द डिग्री ऑफ हाइपोकैल्सीमिया इज नॉट एज सीवियर एज सीन विथ हाइपोपैराथायरॉयडिज्म विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द प्रीवियस स्लाइड, बिकॉज द पैराथायरॉयड ग्लैंड्स आर नॉर्मली फंक्शनल इन दिस केसेस एंड दे विल लीड टू कंपनसेटरी इंक्रीज इन पैराथॉर्मोन विच विल ट्राई टू कंपनसेट फॉर हाइपोकैल्सीमिया। नाउ पैराथायरॉयड हार्मोन रेजिस्टेंस कैन अकर ड्यू टू म्यूटेशन इन पीटीएच रिसेप्टर और अ कंडीशन नोन एज स्यूडो हाइपो पैराथायरॉयडिज्म। नाउ दिस स्यूडो हाइपो पैराथायरॉयड इज ड्यू टू म्यूटेशन इन जी प्रोटीन दैट मीडिएट CASR सिग्नलिंग। द ड्रग्स लाइक कैल्शियम चिलेटर्स, इनिबिटर्स ऑफ बोन रिजॉर्प्शन लाइक बिसफॉस्फोनेट्स एंड प्लाइकामाइसिन एंड सम ड्रग्स लाइक ऑल्टर्ड विच कॉज ऑल्टर्ड विटामिन डी मेटाबॉलिज्म लाइक फेनिटोइन एंड कीटोकोनाजोल विच इनिबिट द कन्वर्जन ऑफ 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी टू 125 डाईहाइड्रोक्सी विटामिन डी, दीज कैन ऑल्सो लीड टू हाइपोकैल्सीमिया एंड फर्दर लीडिंग टू सेकेंडरी हाइपर पैराथायरॉयडिज्म। नाउ सीवियर टिश्यू इंजरी लाइक बर्न्स, एक्यूट पैंक्रीटाइटिस और एक्यूट रेबडोमायोलाइसिस, दीज कैन ऑल्सो लीड टू हाइपोकैल्सीमिया एंड बाय फीडबैक द थायरॉयड पैराथॉर्मोन विल इंक्रीज। सो द कॉज ऑफ हाइपोकैल्सीमिया इन दीज कंडीशंस इज हाइपोएल्ब्यूमिनीमिया विच लीड्स टू हाइपोकैल्सीमिया एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द प्रीवियस लेक्चर, हाइपरफॉस्फेटीमिया विच कंबाइंस विद कैल्शियम टू फॉर्म कैल्शियम फॉस्फेट, देर इज टिश्यू डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम स्पेशली इन केसेज ऑफ पैंक्रीटाइटिस एंड ऑल्सो इम्पेयर्ड पीटीएच सिक्रीशन। सो इन सीवियर इंजरीज लाइक बर्न्स, पैंक्रीटाइटिस, रेबडोमायोलिसिस, देर इज हाइपोकैल्सीमिया ड्यू टू ऑल दीज फॉलोइंग कॉजेस। हंग्री बोन सिंड्रोम आफ्टर पैराथायरॉयडेक्टोमी ऑल्सो लीड्स टू हाइपोकैल्सीमिया एंड ऑस्टियोब्लास्टिक मेटास्टेसिस विद मार्क स्टिमुलेशन ऑफ बोन फॉर्मेशन, सिंस देर इज इंक्रीज बोन फॉर्मेशन इट विल लीड टू हाइपोकैल्सीमिया सिंस कैल्शियम इज गेटिंग कंज्यूम्ड। सो इट अकर्स इन कैंसर्स लाइक प्रोस्टेट कैंसर। सो दीज बोथ टेबल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड मैनी एमसीक्यूज कैन बी फॉर्मुलेटेड बेस्ड ऑन दीज। नाउ कमिंग ऑन टू द क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस, माइल्ड एंड क्रोनिक हाइपोकैल्सीमिया इज यूजुअली एसिम्प्टोमेटिक। ऑन द अदर हैंड, मॉडरेट टू सीवियर हाइपोकैल्सीमिया कैन प्रेजेंट विद पैरेस्थीसियास मेनली इन द फिंगर्स, टोज एंड सर्कम ओरल रीजन। सर्कम ओरल रीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट साइट ऑफ पैरेस्थीसियास अकरिंग इन हाइपोकैल्सीमिया। सो दिस इज ड्यू टू इंक्रीज न्यूरोमस्कुलर इरिटेबिलिटी विच लीड टू पैरेस्थीसियास। अदर साइंस विच कैन बी प्रेजेंट इन सीवियर हाइपोकैल्सीमिया आर शोस्टेक साइन। सो इट इज द ट्विचिंग ऑफ सर्कम ओरल मसल्स, इट इज द ट्विचिंग ऑफ सर्कम ओरल मसल्स इन रिस्पॉन्स टू जेंटल टैपिंग ऑफ फेशियल नर्व जस्ट एंटीरियर टू द ईयर। वेन वी टैप द फेशियल नर्व देयर विल बी ट्विचिंग ऑफ सर्कम ओरल मसल्स, दिस इज नोन एज शोस्टेक साइन। Now it is important to note that this Shostak sign is normally present in 10% of normal individuals. Other sign which can be seen is carpal spasm. So this carpal spasm occur when we inflate the BP cuff 20 millimeter of mercury above the
सिस्टोलिक बीपी ऑफ द पेशेंट। सो व्हेन वी इन्फ्लेट दिस फॉर थ्री मिनट्स देयर विल बी कार्पल स्पाज्म एंड दिस साइन इज नोन एज ट्रोश्यूज साइन। सो 20 मिलीमीटर अबव सिस्टोलिक बीपी फॉर 3 मिनट्स इज इक्वल टू ट्रोश्यूज साइन इन सीन इन हाइपोकैल्सीमिया। नाउ सीवियर एंड वेरी सीवियर हाइपोकैल्सीमिया कैन ऑल्सो रिजल्ट इन सीजर्स, ब्रोंकोस्पाज्म, लैरिंगोस्पाज्म एंड क्यूटी प्रोलोंगेशन इन ईसीजी। वी सीन दैट क्यूटी शॉर्टनिंग इज सीन विथ हाइपरकैल्सीमिया एंड क्यूटी प्रोलोंगेशन इज सीन विथ हाइपोकैल्सीमिया। नाउ व्हेन वी कम टू द डायग्नोस्टिक अप्रोच, इन एडिशन टू मेजरिंग द सीरम कैल्शियम फॉर मेकिंग द डायग्नोसिस ऑफ हाइपोकैल्सीमिया, इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू मेजर सीरम एल्ब्यूमिन, सीरम फॉस्फोरस एंड सीरम मैग्नीशियम। एज वी ऑल नो, डिक्रीज इन सीरम एल्ब्यूमिन कैन लीड टू हाइपोकैल्सीमिया। ईच 1 ग्राम पर डेसीलीटर डिक्रीज इन एल्ब्यूमिन कैन लीड टू 0.8 mg/dL डिक्रीज इन कैल्शियम। सो वी हैव टू कैलकुलेट द करेक्टेड कैल्शियम लेवल्स। ऑल्सो हाइपरफॉस्फेटीमिया कैन कंज्यूम कैल्शियम लीडिंग टू हाइपोकैल्सीमिया एंड सीरम मैग्नीशियम दैट इज हाइपोमैग्नीसीमिया कैन लीड टू रिड्यूस्ड पैराथायरॉयड ग्लैंड फंक्शन। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेजर ऑल दीज। नाउ आफ्टर वी हैव मेजर दीज, वी विल मेजर द पीटीएच लेवल्स। इट इज सेंट्रल टू इवेल्यूएशन ऑफ हाइपोकैल्सीमिया। सो व्हेन वी गेट अ केस ऑफ हाइपोकैल्सीमिया विथ डिक्रीज्ड पीटीएच लेवल्स, इट विल बी डेफिनेटली ड्यू टू डिक्रीज पीटीएच सिक्रीशन विच इज हाइपोपैराथायरॉयडिज्म। एंड इफ वी गेट अ केस ऑफ हाइपोकैल्सीमिया विथ इंक्रीज्ड पीटीएच देन दिस विल बी अ केस ऑफ सेकेंडरी हाइपरपैराथायरॉयडिज्म एंड देन वी विल स्टार्ट लुकिंग एट द एबनॉर्मेलिटी इन विटामिन डी एक्सेस। सो the nutritional deficiency of vitamin D can be assessed by 25 hydroxy vitamin D stores, because these represent the stores of vitamin D. On the other hand, if we suspect vitamin D resistance or renal abnormality, then we will have to evaluate 125 dihydroxy vitamin D. So in cases of resistance, the levels of this 125 dihydroxy vitamin D will be increased, and in cases of renal insufficiency, these will be decreased because there will be inability to convert 25 hydroxy to 125 dihydroxy. So it is clear that nutritional deficiency can be assessed by 25 hydroxy and resistance or renal abnormality can be differentiated on the basis of 125 dihydroxy if the stores are normal. Now coming on to the last but a very important part of this presentation, that is the treatment of hypocalcemia. So first of all, the treatment depends on the severity, rapidity of development of hypocalcemia and complications, for example seizures, laryngospasm, etc. First of all, it should be noted that acute and symptomatic hypocalcemia is treated with the help of IV calcium gluconate. So calcium gluconate is available in 10 ml ampules of 10% concentration, which has approximately 90 mg of calcium. So it is given IV diluted in 50 ml of D5% solution or normal saline and given over 5 minutes. Now, if the patient is having continuing hypocalcemia, then we will have to give the IV infusion. So, for making the infusion, we will take 10 ampules containing 900 mg of elemental calcium, which will be diluted in 1 liter of D5 or normal saline, and it will be given over 24 hours in the form of infusion. Now, here only it is also important to note that hypomagnesemia should also be corrected, otherwise this calcium won't work because it leads to
हाइपो पैराथायरॉयड ड्यू टू डिक्रीज पैराथायरॉयड ग्लैंड फंक्शन। नाउ इफ यू हैव अ पेशेंट ऑफ क्रोनिक हाइपोकैल्सीमिया ड्यू टू हाइपो पैराथायरॉयड, इट इज़ वेरी वेल ट्रीटेड विथ ओरल कैल्शियम एंड ओरल विटामिन डी। सो ओरल कैल्शियम शुड बी गिवन इन अ डोज ऑफ 1000 मिलीग्राम, दैट इज 1 ग्राम टू 1500 मिलीग्राम पर डे ऑफ एलिमेंटल कैल्शियम। एंड विटामिन डी कैन बी गिवन विटामिन D2 और D3 25,000 to 1 lakh unit डेली ओरली, और वी कैन ऑल्सो गिव कैल्सीट्रायोल 0.25 to 2 माइक्रोग्राम पर डे। सो दिस इज द ओरल ट्रीटमेंट। नाउ रिसेंटली पैराथॉर्मोन 184 पैराथॉर्मोन विद द नेम नेट पैरा इज रिसेंटली अप्रूव्ड बाय FDA फॉर ट्रीटमेंट ऑफ रिफ्रैक्टरी हाइपो पैराथायरॉयड। नाउ विटामिन डी डेफिशिएंसी इज बेस्ट ट्रीटेड विद विटामिन डी सप्लीमेंटेशन। सो इट इज गिवन। तो विटामिन डी सप्लीमेंटेशन हैज़ डिफरेंट डोज फॉर न्यूट्रिशनल विटामिन डेफिशिएंसी और डेफिशिएंसी ड्यू टू माल एब्जॉर्प्शन। फॉर न्यूट्रिशनल वी विल गिव 50,000 यूनिट्स ऑफ विटामिन डी टू और D3 फॉर 2 to 3 times पर वीक। ऑन द अदर हैंड इन केसेज ऑफ माल एब्जॉर्प्शन वी विल गिव जस्ट द डबल डोज, दैट इज 1 lakh units, एंड वी विल ऑल्सो गिव इन डबल फ्रिक्वेंसी, दैट इज डेली। सो दैट्स ऑल फॉर द ट्रीटमेंट पार्ट। थैंक यू सो मच गाइस, काइंडली लाइक द वीडियो इफ यू लाइक द कंटेंट ऑफ दिस चैनल।